So, welcome back, students, once again. Now, see here. So, I think we were till this point. A cube plus B cube plus C cube minus 3ABC. Its formula is A plus B plus C. In another bracket, A square plus B square plus C square minus AB minus BC minus C. Here we are having this A plus B as capital A. B plus C is capital B, C plus A is capital C. Now, A square plus B square plus C square minus AB minus BC minus AC. So this will be your A plus B whole square plus B plus C whole square plus C plus A whole square minus A plus B into B plus C. Minus B plus C into C plus N minus C plus A into A plus C. So if we'll simplify from here, it will become A plus A 2A, B plus B 2B, C plus C 2C. A plus B whole square, A square plus 2AB plus B square. B plus C whole square, B square plus 2BC plus C square. C plus A whole square, so C square plus 2AC plus A square. Now, here if I simplify A into B, AB, but in terms of minus, A into C, AC in terms of minus, then B into B, B square in terms of minus, B into C, BC in terms of minus. Okay. Similarly for here, B into C, BC in terms of minus, B into A, AB in terms of minus, then C into C, C square in terms of minus, C into A, AC in terms of minus. Here, C into A, CA in terms of minus, C into B, CB, that is BC in terms of minus, A into A, A square in terms of minus, and A into B, AB in terms of minus. So if you simplify all these terms, so plus A square minus A square will get cancelled out. We will be having only A square. Now, plus B square minus B square will get cancelled out. You will be having only B square. Plus C square minus C square will get cancelled out. You will be having only plus C square. This minus 1AB minus 2AB plus 2AB will get cancelled out. It is minus AB. Plus 2BC minus 2BC will get cancelled out. It is minus BC. Plus 2AC minus 2AC will get cancelled out. It is minus AC. That is 2 times A plus B plus C into bracket A square plus B square plus C square minus AB minus BC minus AC. Chalo, abhi ye kiski formula ho jayegi? Yes, we can use for, no, x plus a, x plus b, we cannot use over here because x is not same, right? Agar first term aapki same hai, to aap x plus b use kar sakte ho. But x plus b yaad mat hi rakho, kyunki usme confusion har bar hoga. Better use this distribution property every time. So this is your formula of a cube plus b cube plus c cube minus 3abc. No, Prahlad, without using formula, you cannot simplify this. You have to keep the formula. You can do it. If you simplify it, it will be fine. But if it is an easy way, so why to go in long and difficult way? Yes, you can do it. X can be B, yes. If you have to replace it, then it will be B plus A, yes. C plus B, A plus C. Then here X will be B, here XC and here XA. Yes, you can do it. Okay? हाँ यस यस फिर कर सकते हैं ओके यशश इट इज ओके हो जाएगा चलो तो यहाँ पे आपका होमवर्क एक्सरसाइज का क्वेश्चन 10 भी खत्म हो रहा है सो एनी अदर डाउट इन 9M 2.5 ओके इसके बाद तो आपको बस पजल दी गई है विच इज ओनली फॉर यू फॉर योर फन ओनली ओके So, shall we end this chapter over here? यहाँ पे और कोई डाउट है 9M 2.5 में एक विकास ने डाउट भेजा है वो मैं दिखा देता हूँ अभी फटाफट छोटा सा क्वेश्चन है ओके हाँ पजल आपके लिए है आप कर सकते हो so, ये संडे मतलब टुमोरो आप एग्जाम दे दोगे 9M 2 राइट हम पहले ही लेने वाले थे मैंने आपको बोला था
जब आपके वैकेशन के बाद शुरू होगा तब ले लेंगे, ठीक है? सो टुमारो कैन आई कीप टुमारो योर एग्जाम 9M 2.5 और 9M 2 पूरा, कि आपको एक वीक चाहिए पढ़ने के लिए पूरा, कि नेक्स्ट संडे रखूं? अब बिकॉज विष्णु सर से बात करूं, LMS में कोई प्रॉब्लम है तो उनसे बात करूं, सृष्टि इज टेलिंग देयर आर 2 to 3 टेस्ट। कौन कौन सी 2 to 3 टेस्ट? अवंती में ही आपके सारे सब्जेक्ट मिला के 4 सब्जेक्ट हैं, तो एंड आई थिंक मेजोरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स आर टेलिंग नेक्स्ट संडे, ठीक है? ओके, नो प्रॉब्लम, रीड होल दिस वीक, आई विल पुट योर एग्जाम नेक्स्ट संडे। ओके, अच्छा बायो एंड फाउंडेशन, हाँ तो फिर बायो एंड फाउंडेशन है तो फिर क्यों एग्जाम दे रहा हूँ, राइट? So this Sunday you give your exam of bio and foundation, right? Next Sunday we will take this exam. Okay, so this will be on next Sunday. Chal. So best of luck for your tomorrow's exam. Now 9M 2, अब वो आपका विकास का डाउट देख लेते हैं पहले, ठीक है? केमिस्ट्री भी है क्या? केमिस्ट्री भी एग्जाम है कल? सो हियर डाउट वॉज ए बाई बी प्लस बी बाई ए इक्वल टू -1 एंड वी हैव टू फाइंड ए क्यूब माइनस बी क्यूब। Okay, let us see this question. So here, chemistry nahi hai, students, right? So dhyan rakho, chemistry nahi hai, Vikas. So here, if we'll simplify, so a square plus b square by ab, you will get over here a square plus b square divided by ab equal to -1. Right, so therefore a square plus b square is equal to -ab. Okay. हाँ, doubts of other books भी देख लेते हैं, कितने लोगों ने भेजे हैं doubts of other books, ठीक है? देख लेते हैं. Now a cube minus b cube, उसके factors क्या होंगे? Who will tell me factors of a cube minus b cube? हाँ, विकास don't worry, वापस explain करूँगा. Who will tell me formula of a cube minus b cube? Yes, Nitin? Sir? Sir? Yes, Nitin? Sir, a minus b? A minus b? Whole multiplied by? A square? Plus a b? Plus b square. Okay. So here it is a minus b as it is. Okay. So if you'll observe this a square plus ab plus b square. So a square plus b square is minus ab, isn't it? So a square plus b square. Right. You can combine both of them and you can write minus ab in place of a square plus b square. And this is your plus ab. चलो ए बी माइनस ए बी इट इज जीरो, जीरो इंटू एनीथिंग जीरो, इज इट क्लियर? सो योर आंसर इज जीरो। सो आई एम एक्सप्लेनिंग यू दिस वंस अगेन, सी ए बाई बी प्लस बी बाई ए इक्वल टू -1। सो आप एलसीएम कैसे लेते हो? ए इंटू ए स्क्वायर प्लस बी इंटू बी बी स्क्वायर डिवाइड बाई ए इंटू बी, ऐसा तो हम क्लास 8 में ही कर रहे थे ना,
So a square plus b square by ab equal to minus 1. अब ये डिवाइड बाई ए बी इधर आएगा तो माइनस ए बी. हाँ एनसीईआरटी में नहीं है बट मैंने याद रखने के लिए बोला है ना. ओके मैंने आपको फॉर्मूला बुक में लिखने के लिए भी बोला है. एनसीईआरटी में नहीं है बट आ सकता है. सो इज दिस क्लियर नाउ विकास? स्टिल पता नहीं चला? स्टिल पता नहीं चला तो एक और वे है समझाने के लिए. इसका पूरा बेसिक समझाना पड़ेगा एलसीएम और वो सब लेके. Let's give me some response students. ये question में doubt है, ठीक है? अब आपका doubt of other books जो आपने बोला कि आपने यहाँ पे भेजे हैं Google Classroom पे. Let me check those. Till then, if you are having any other doubt, you can ask me. Google Classroom यहाँ पे open हो रहा है. Maybe it will take 2 to 3 minutes. Okay. So, or shall we start new chapter? Integral root theorem, okay? Okay, पहले doubts of other books आपके देख लेते हैं. Now, so here one question is, integral root theorem आपको doubts में ही समझा दूंगा विकास. So what can be added to x to the power 4 plus 2x cube minus 2x square plus x minus 1 so that the result is exactly divisible by x square plus 2x minus 3. Okay, इसमें आप क्या add करोगे? x to the power 4 plus 2x cube minus 2x square plus x minus 1 so that it is completely divisible by this. So, सबसे पहले doubt ये है, उसको देख लेते हैं, फिर बाकी के doubts. Okay, see. So, here What should be added to this? हमें इसमें क्या ऐड करना है वो वाला क्वेश्चन है. तो डेफिनेटली पहले हम उसको डिवाइड करेंगे और क्या रिमाइंडर आ रहा है वो देखेंगे. सो x to the power 4 plus 2x cube minus 2x square plus x minus 1. We will divide this polynomial
by x square plus 2x minus 3. So we'll compare first term with first term. X to the power 4 by x square. We will get x square over here. So now if I multiply x square with this whole polynomial, x square into x square, x to the power 4 plus 2x cube minus 3x square. Since this all are doubts, I will explain only one time. Minus, minus, plus. So pay attention carefully. So x to the power 4 minus x to the power 4. This will become 0. This will become 0. 2x cube minus 2x cube, 0. Minus 2x square plus 3x square. It is only x square. Plus x minus 1. Now again, x square by x square. It is only 1. So 1 into x square, 1 into 2x, 2x, 1 into minus 3, minus 3. Minus, minus, plus. This will get cancelled out. Plus 1x, minus 2x. So plus 1, minus 2, minus 1x. Minus 1, plus 3, 3, minus 1, plus 2. So it is minus x plus 2. Now, if remainder is this, राइट तो बताओ इसमें क्या ऐड करोगे राइट अगर आपको ये पूछा जाता क्या सब्ट्रैक्ट करोगे सो डेफिनेटली यू हैव टू सब्ट्रैक्ट योर रिमाइंडर बिकॉज रिमाइंडर मतलब उसमें वो एक्स्ट्रा है एक्स्ट्रा इस दे तभी बच के आ रहा है तो उसको सब्ट्रैक्ट करोगे तो वो एग्जैक्टली डिविजिबल होगा और अभी आपको पूछा गया कि क्या ऐड करोगे सो ऐड करना है मतलब डेफिनेटली आपको ऑपोजिट ऑफ रिमाइंडर ऐड करना है राइट सो हियर इफ माइनस एक्स प्लस टू इज रिमाइंडर Then, yes, very good. So, therefore, minus of minus x plus 2. अगर subtracted होता तो direct यही answer आता. Add करना इसलिए minus करके add करेंगे. So, minus minus plus x minus 2 should be added to this polynomial so that the result, उसका जो भी result होगा वो exactly divisible by this polynomial. Is it clear? Right. Shall we move to next doubt? So let's go to our next doubt. Dekhte hain. Past students ne doubt bheja hai. So we'll go step by step. First is, I think it is Vaishnavi's doubt. So let us see that. Ah. 23 cube minus 17 cube, okay? So, sir, can we use a cube minus b cube instead of this formula? Yes, why not? We can definitely use that formula, a cube minus b cube. Right, here they have used a plus b whole cube minus a minus b whole cube. Right, and no need to remember that formula as well. So, see here, 23 cube minus 17 cube. We have to find this value and हमें वो भी फाइंड करना है एंड लास्ट में हम देखेंगे जो इंटीग्रल रूट और इंटीजर्स रूट थ्योरम ठीक है तो अगर वो क्वेश्चन में आ जा रहे तो डायरेक्ट वो क्वेश्चन में समझा दूंगा विकास अगर उसमें नहीं आ रहा है तो फिर अलग से एक क्वेश्चन देकर समझेंगे चलो सो 23 क्यूब माइनस 17 क्यूब सो नाउ लेट अस डू दिस विद दिस फॉर्मूला सो ए क्यूब माइनस बी क्यूब इज ए माइनस बी इंटू ब्रैकेट ए स्क्वायर plus ab plus b square. So it is equal to 23 minus 17. It is 6, right? Because 3 and 3 on both the sides. 23 whole square. So it is equal to 3 square, 9, 3, 2, this is shortcut. Aap 23 into 23 karke hi karu. Sare shortcut aapko sikhaunga, don't worry. So 3 square is 9, 3, 2, 6, 2, 12, 2 square 4, 4 plus 1, 5. It is 529. Plus 23 into 17, 7, 3s are 21, 3 1s are 3, 7 2s are 14, 3 plus 2, 5, this is 19, 2 1s are 2, 2 plus 1, 3, 391. Plus 17 square, 7 1s are 7, 7 2s are 14, plus 4, 18, 1 square 1, 1 plus 1, 2, 289. Okay. So, if we add all of them, 289 plus 391 plus 529, let us add all of them. So,
529 plus 391 plus 289. So 9 plus 1 10, 10 plus 9 19, 9 plus 1 10, 8 plus 2 10 20. Now 3 plus 2 5 plus 5 10 plus 2 12, 1209. So it is 6 into 1209. So if you multiply this with 6, 6 9 is 54. Since it is 0, I can write directly 6 2s are 12, 6 1s are 6 plus 1, 7. So it is 7 2 5 4. Is it clear? So we can do this method also, Vaishnavi. Is it clear? Okay. वो फॉर्मूला याद रखने की कोई जरूरत नहीं है. सो चंदन के यहाँ पे 3 डाउट्स हैं. लेट अस सी देम. ओके, तो चंदन आपने जो राइट क्लिक किया है उसमें डाउट है क्या? जिसको टिक किया उसमें डाउट है? ओके, तो तीनों में एग्जैक्टली एक ही पीडीएफ है, मतलब एक ही है जिसमें 4 क्वेश्चंस हैं. तो यू आर हैविंग डाउट इन ऑल दिस 4 क्वेश्चंस चंदन? प्लीज गिव मी सम रिस्पांस. योर फर्स्ट क्वेश्चन इज एक्स बाय 2 माइनस 2 बाय 5 इंटू 2 बाय 5 माइनस एक्स बाय 2 माइनस एक्स स्क्वायर प्लस 2x. और इसका टाइटल नहीं दिया है, ये आपके कोई बिग क्वेश्चन के सब क्वेश्चन हैं. दिस इज योर सब क्वेश्चन नंबर 3. तो आपका टाइटल क्या है? जस्ट सिंप्लीफाई. जस्ट वी हैव टू सिंप्लीफाई देम और वी हैव टू डू एनीथिंग एल्स. चंदन इज देयर और नॉट इन मीटिंग? ही इज नॉट आंसरिंग. चंदन, कैन यू एबल टू हियर मी? चंदन, and then you are unmuted now. Please speak something or at least write something. Sure. So no issue. So इसको करते हैं. समझो यहाँ पे this is x by 2 minus 2 by 5. This is 2 by 5 minus x by 2. So it is same only, just minus का फर्क है. So हम minus common निकाल देते हैं from any one of them. Suppose यहाँ से minus common निकाल रहा हूँ. So it is x by 2 minus 2 by 5. अब अगर यहां से मैं माइनस कॉमन निकाल रहा हूं, सो दिस विल बी आल्सो एक्स बाई टू माइनस टू बाई फाइव, राइट? वो भी आपका एक्स बाई टू माइनस टू बाई फाइव हो जाएगा. एंड आउटसाइड यू आर हैविंग माइनस एक्स स्क्वायर प्लस टू एक्स, सो इज इक्वल टू. नाउ वी ऑल नो दैट प्लस इंटू माइनस, यहाँ पे माइनस मल्टीप्लाई में है. देखो दिस इज मल्टीप्लीकेशन आउटसाइड. सो प्लस इंटू माइनस आपका माइनस होगा. एंड नाउ दिस बोथ द टर्म्स आर सेम, तो इसे आप लिख सकते हो x by 2 minus 2 by 5 whole square, right? Whole square minus x square plus 2x. Sure. So here if I use formula a minus b whole square, minus already bahar hai, so my a square is x by 2 square minus 2ab x by 2 into 2 by 5 plus b square, that is 2 by 5 whole square, and here I am having minus x square plus 2. Are you getting my point? Ye cheeze pata chal rahi hai? Okay, now if we simplify further, then this will become minus sign as it is, this is x square by 4 minus, ye 2 2 cancel ho jayega, minus 2x by 5 plus 2 square, that is 4, divided by 5 square, that is 25, plus 4 by 25, minus x square plus 2x. So if I multiply this minus sign, this is minus x square by 4, minus minus plus 2x by 5, minus 4 by 25, minus x square and plus 2x. So if now I am, if I simplify all the like terms, like terms मतलब याद है, right? जिनके आपके factors same हो, right? So x square, can you able to see? X square वाली दो terms हैं,
और एक्स एक्स वाली दो टर्म्स हैं, तो एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर वाली दो टर्म्स और एक्स एक्स वाली दो टर्म को सिंप्लीफाई करते हैं. ओके सो वो मैं सिंप्लीफाई यहाँ पे कर रहा हूँ, रफ में आपको दिखा रहा हूँ, समझ रहे हैं यहाँ पे. सो माइनस एक्स स्क्वायर बाई फोर माइनस एक्स स्क्वायर, माइनस एक्स स्क्वायर बाई फोर माइनस एक्स स्क्वायर, इट्स सिंप्लीफिकेशन विल बी माइनस एक्स स्क्वायर माइनस फोर एक्स स्क्वायर डिवाइड बाई फोर, सो इट इज माइनस फाइव बाई फोर एक्स स्क्वायर. सो इन दोनों का सिंप्लीफिकेशन आपका हो जाएगा माइनस फाइव बाई फोर एक्स स्क्वायर. ठीक है, देन एक्स वाली टर्म है आपके टू एक्स एंड टू एक्स बाई फाइव, सो टू एक्स प्लस टू एक्स बाई फाइव, फाइव टू जै टेन प्लस टू ट्वेल्व एक्स बाई फाइव, इट इज प्लस ट्वेल्व एक्स बाई फाइव एंड हियर इट इज माइनस फोर बाई ट्वेंटी फाइव. Is it clear now? Okay, तो ये आपका final answer होगा. चलो फटाफट ऐसे दूसरे question भी देख लेते हैं. ठीक है, ये doubts है इसलिए मैं repeat नहीं कर रहा हूँ, फटाफट खत्म करते हैं. अगर चंदन reply नहीं दे रहा है तो पहले बाकी के students के doubts देख लेते हैं. ठीक है, सो अक्षता का डाउट है यूजिंग रिमाइंडर थ्योरम. ठीक है, तो यहाँ पे आपका रिमाइंडर थ्योरम भी आ जाएगा. फैक्टराइज सिक्स एक्स क्यूब माइनस ट्वेंटी फाइव एक्स स्क्वायर प्लस थर्टी टू एक्स माइनस ट्वेल्व, ये दिखाया नहीं था अक्षता, राइट? सो सी ओवर हियर, यूजिंग रिमाइंडर थ्योरम फैक्टराइज सिक्स एक्स क्यूब माइनस ट्वेंटी फाइव एक्स स्क्वायर प्लस थर्टी टू एक्स माइनस ट्वेल्व. ओके, तो समझो यहाँ पे सो आपका यहाँ पे क्लियर हो जाएगा इंटीजर रूट थ्योरम एंड रेशनल रूट थ्योरम. विकास देखो इधर, तो मैंने आपको बोला था जब भी आपका लीडिंग कोएफिशिएंट, यहाँ पे लीडिंग कोएफिशिएंट क्या है, सिक्स, लीडिंग कोएफिशिएंट इज टर्म्ड एज ए एन. अगर ए एन आपका वन है तो वी विल यूज इंटीग्रल रूट थियरम, अगर ए एन आपका वन नहीं है तो वी विल यूज रेशनल रूट थ्योरम. एंड सिंस हियर ए एन इक्वल टू सिक्स इट इज नॉट इक्वल टू वन, सो वी विल यूज रेशनल रूट थ्योरम. सो फ्रॉम रेशनल रूट थ्योरम फर्स्ट विल फैक्टराइज ट्वेल्व, सो फैक्टर्स ऑफ ट्वेल्व आर प्लस और माइनस वन, प्लस और माइनस टू, प्लस और माइनस थ्री, प्लस और माइनस सिक्स, प्लस और माइनस फोर एंड प्लस और माइनस ट्वेल्व. Now factors of 6 are 1, plus or minus 2, plus or minus 3, plus or minus 6. Okay. So according to rational root theorem, our possible roots can be plus or minus. Now we will divide them one by one. If 1 by 1, plus or minus 1, 1 by 2 plus or minus half, 2 by 2 plus or minus 1, यही करना है ना. सो 1 by 1 हो गया, 1 by 2 हो गया, नाउ 1 by 3, then 1 by 6, फिर 2 से शुरू करो, तो 2 by 1 that is 2, 2 by 2 that is 1, 2 by 3 and 2 by 6, 2 by 6 वही आपका 1 by 3 हो जाएगा, 6 by 1 और टू के बाद सॉरी थ्री आएगा आपका थ्री बाई वन, थ्री बाई टू, थ्री बाई थ्री वन हो जाएगा, थ्री बाई सिक्स हाफ हो जाएगा, फोर बाई वन, फोर बाई टू टू हो जाएगा, फोर बाई थ्री, फोर बाई सिक्स वो अगेन आपका टू बाई थ्री हो जाएगा. चलो फिर ट्वेल्व बाई वन, फिर ट्वेल्व बाई टू, 12 by 3 and 12 by 3, 4 तो ऑलरेडी आपका हो ही गया है एंड 6 भी आपका ऑलरेडी ले लिया है ना हमने,
सिक्स बाय वन सिक्स नहीं लिया क्या? एक मिनट, थ्री हो गया, फोर, सिक्स रह गया, नो प्रॉब्लम, तो सिक्स का बाद में देख लेते हैं. 12 बाई थ्री फोर ऑलरेडी हो गया, 12 बाई सिक्स टू ऑलरेडी हो गया, अब सिक्स का देख लो, तो सिक्स बाई वन सिक्स आ गया, सिक्स बाई टू थ्री आ गया, सिक्स बाई थ्री टू आ गया, सिक्स बाई सिक्स वन आ गया, तो सारे आ गए. तो ये पॉसिबल रूट्स हो सकते हैं. अब तो क्लियर है ना अक्षत, आप क्या डाउट है इसमें? ये आपका पी ऑफ एक्स है. अब इसमें हर एक वन बाई वन रख के देखो, जिस जिसके लिए आ रहा है वो आपके फैक्टर्स होंगे, रूट होगा, और सिंस इसके पावर थ्री है तो मैक्सिमम थ्री रूट्स मिलेंगे. तो ये क्वेश्चन क्लियर हुआ अक्षत? और पैरेलली विकास, रैशनल रूट थ्योरम क्लियर हुआ इसमें? ओके, अगर रैशनल रूट थ्योरम क्लियर है तो इंटीग्रल रूट थ्योरम तुरंत क्लियर हो जाएगा. चलो अब इसके बाद वाला जो आपका क्वेश्चन है उसमें आपको पूछा गया फाइंड द वैल्यू ऑफ पी इफ द पॉलिनोमियल पी ऑफ एक्स इज इक्वल टू एक्स टू द पावर फोर माइनस टू एक्स क्यूब प्लस थ्री एक्स स्क्वायर माइनस पी एक्स प्लस 3p माइनस 7 व्हेन डिवाइडेड बाय x प्लस 1 विल गिव यू. जब आप उसको x प्लस 1 से डिवाइड कर रहे हो देन इट विल गिव यू रिमाइंडर 19. तो आपको रिमाइंडर 19 मिल रहा है. सो फ्रॉम रिमाइंडर थ्योरम, राइट, रिमाइंड, सो फ्रॉम रिमाइंडर थ्योरम वी नो दैट अगर आप इसे x प्लस 1 से डिवाइड कर रहे हो तो x प्लस 1 को 0 लेके आपको जो x की वैल्यू मिलेगी, सो हियर योर x इक्वल टू माइनस 1. सो फ्रॉम रिमाइंडर थ्योरम p ऑफ माइनस 1 इक्वल टू 19. तो इसमें x की जगह माइनस 1 रखोगे, सिंप्लीफाई करोगे तो यहाँ पे आपका कॉन्स्टेंट बचेगा स्मॉल p. तो स्मॉल p आपको समथिंग मिल जाएगा. ये तो हो जाएगा ना अक्षता, क्या ये चीज क्लियर हुई? ये स्मॉल p कैसे मिलेगा इधर? जस्ट रिमाइंडर थ्योरम से ऐसे करना है आपको. आई एम गिविंग यू ओनली हिंट. ओके, नाउ विकास इज टेलिंग दैट डिडंट अंडरस्टैंड द फैक्टर्स ऑफ कॉन्स्टेंट पार्ट. समझो कॉन्स्टेंट पार्ट के फैक्टर्स में क्या समझना है? ये 12 है, रेशनल रूट थ्योरम आपका क्या बोलता है? कॉन्स्टेंट टर्म डिवाइड बाई लीडिंग कोएफिशिएंट. इसके फैक्टर्स होंगे आपके कॉन्स्टेंट टर्म के कोएफिशिएंट्स डिवाइड बाई लीडिंग कोएफिशिएंट के फैक्टर्स. तो कॉन्स्टेंट पार्ट 12 है, 12 के फैक्टर्स क्या होते हैं ये तो सबको आता है, 1, 2, 3, 6, 4 एंड 12. एग्जैक्टली 4 पहले लिखना है बट बाद में लिख दिया. फिर ए एन लीडिंग कोएफिशिएंट के 1, 2, 3, 6. फिर हमें ए जीरो बाई ए एन करना है तो 1 ए जीरो है अपना ए 1 1 डिवाइड बाई सारे 1, 2, 3, 6 जो भी आंसर आया लिखा. फिर 2 डिवाइड बाई 1, 2, 3, 6 जो भी आंसर आया लिखा. 6 डिवाइड बाई 1, 2, 3, 6 जो भी आंसर आया लिखा, जो रिपीट हो रहा था वो नहीं लिखा. 4 डिवाइड बाई ऑल दिस 4 जो भी आंसर आया लिखा. सेम विथ 12. इज इट क्लियर नाउ विकास? हाँ, लॉन्ग डिवीजन से कर सकते हैं प्रहलाद, बट क्वेश्चन में लॉन्ग डिवीजन नहीं पूछा, बोला है रूट थ्योरम का यूज करके बोला है. तो अक्षता ये क्लियर हुआ? आप आंसर नहीं दे रहे हो तो आई एम एज्यूमिंग दैट कि आपको क्लियर हो गया है. फिर आपको पूछा गया है कि अगेन फाइंड रिमाइंडर व्हेन इट इज डिवाइडेड बाय x प्लस 2. तो जब आप x प्लस 2 से डिवाइड करोगे, मतलब आप x प्लस 2 को जीरो लोगे, सो योर x इज इक्वल टू माइनस 2, तब आपको रिमाइंडर क्या मिलेगा? सो फ्रॉम रिमाइंडर थ्योरम p ऑफ माइनस 2 का आंसर जो आएगा वो आपको आंसर मिलेगा. ओके, चलो लेट अस सी देन अगेन. नाउ बाय लॉन्ग डिवीजन फाइंड द रिमाइंडर व्हेन पॉलिनोमियल 4x टू द पावर 4 माइनस 6x क्यूब प्लस 6x स्क्वायर माइनस 1 इज डिवाइडेड बाय 2x स्क्वायर माइनस 3. तो चलो ये डिवीजन दिखा देता हूँ, ठीक है, लॉन्ग डिवीजन. जल्दी जल्दी दिखाऊंगा, ध्यान देना. प्रज्वल, आपने गूगल क्लासरूम पे भेजा है ना? आपने कौन सा आईडी से भेजा है प्रज्वल? सो हियर द क्वेश्चन वाज 4x टू द पावर 4 माइनस 6x क्यूब प्लस 6x स्क्वायर माइनस 1 डिवाइड बाय 2x स्क्वायर माइनस 3. ठीक है, तो स्टेप बाय स्टेप करते हैं फटाफट. अक्षता पूरा ध्यान देना, बहुत स्पीड में जाऊंगा अब क्योंकि इतना आप कर सकते हैं. तो 4x टू द पावर 4 बाय 2x स्क्वायर इज 2x स्क्वायर, 2 टू जा 4x टू द पावर 4 माइनस 3 टू जा 6x स्क्वायर. वो x स्क्वायर है इसलिए x स्क्वायर के नीचे रखता हूं. सो माइनस प्लस, सो 4x टू द पावर 4 माइनस 4x टू द पावर 0, यहां पे कुछ नहीं है तो माइनस 6x क्यूब प्लस 6x स्क्वायर माइनस 6x स्क्वायर 0 एंड दिस इज योर माइनस 1. चलो अब माइनस 6x क्यूब बाय 2x स्क्वायर, सो माइनस 6 बाय 2 माइनस 3x,
So minus 3 2s are minus 6 x square into x, x cube. Then minus minus plus 3 3s are 9 x. Right. अब यहाँ पे अगेन प्लस माइनस, अब यहाँ पे कुछ नहीं है तो नथिंग, ओके, क्योंकि ये माइनस वन है, इसकी साइन हम चेंज नहीं कर सकते, यहाँ पे कुछ नहीं है, ओके, हमारे पास यहाँ पे बस ये दो चीजें, सो माइनस सिक्स एक्स क्यूब प्लस सिक्स एक्स क्यूब आपका जीरो हो जाएगा, दिस विल बिकम योर माइनस नाइन एक्स माइनस वन, फिनिश, अब कुछ नहीं करना है, इसकी डिग्री अब इससे कम आ गई, तो जब इसकी डिग्री कम आ जाती है फिर आगे कुछ नहीं कर सकते, इज इट क्लियर नाउ, ओके. So, यहाँ अक्षत आपके डाउट हो गए, इसके बाद वाला क्वेश्चन भी लॉन्ग डिवीजन है, अब वो हो जाएगा, वो आसान है, ठीक है, ये वाला मैंने करा दिया तो वो वाला तो आराम से हो जाएगा. ये कोई तो है लता के नाम से है, राइट, ये आपने जो भेजा है इट इज ब्लर, हु इज दी, मतलब हु इज दिस, वो कौन है, ही और शी, प्लीज टेल मी योर नेम. लता के शायद आपकी मॉम का नाम हो सकता है. सर आई हैव डाउट इन लेवल 115 क्वेश्चन, क्वेश्चन हम पढ़ नहीं पा रहे हैं, इट इज नॉट रीडेबल एट ऑल. सो फाइंड अल्फा एंड बीटा इफ एक्स प्लस वन एंड एक्स प्लस टू आर फैक्टर्स ऑफ एक्स क्यूब प्लस थ्री एक्स स्क्वायर माइनस टू अल्फा एक्स प्लस बीटा. चलो, सो प्लीज आप जब भी नेक्स्ट टाइम भेजें देन उससे करें, राइट. डिवीजन एल्गोरिदम अक्षत, अच्छा डिवीजन एल्गोरिदम, उसमें वो डाउट है, डिवीजन एल्गोरिदम इज नथिंग बट दैट वी आर राइटिंग ना, कि उसको वेरीफाई करो डिवीजन एल्गोरिदम से,